اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، پروگرام کریم واچ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور ہمیشہ کی طرح اسی دعا کے ساتھ پروگرام کا آغاز کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں سچ کہنے اور سچ سننے کی توفیق عطا فرما۔ آج بھی جرم کی بہت سی کہانیاں اور مجرموں کے انجام لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ جو آج کی کہانیاں ہیں، جو آج کا رن ڈاؤن ہے، اس کے اندر نواز شریف کی طبیعت شامل ہے۔ نواز شریف کی بیرون ملک روانگی کے امکانات کس حد تک ہیں؟ نواز شریف نے ای سی ایل سے نام نکلوانے کی درخواست دے دی ہے۔ کیا مریم نواز شریف کے ساتھ جائیں گی یا نہیں جائیں گی؟ اس کے علاوہ ڈاکٹروں کی ہڑتال کی بات کریں گے۔ پنجاب کے اندر ڈاکٹروں نے ہڑتال ختم کر دی، لیکن پشاور کے عوام آج بھی اس سولی کے اوپر لٹکے ہوئے ہیں کہ کب ڈاکٹرز ہڑتال ختم کریں گے، کب ان کا علاج شروع ہوگا۔ پھر بچوں سے زیادتی کی بات کریں گے۔ بچوں سے زیادتی میں پنجاب کے شہروں میں لاہور سر فہرست ہے۔ اس کے علاوہ نمرتا کماری کی بھی بات کرنی ہے، اور جرم کی کہانیاں کچھ اور بھی پروگرام کے اندر شامل ہیں۔ اور پروگرام کا آغاز کرنا ہے، آغاز سے پہلے اپنے پینلسٹ کا آپ کے ساتھ تعارف کروانا چاہوں گا۔ عبداللہ ملک ایڈوکیٹ ہمارے ساتھ پروگرام میں شامل ہیں، اپنے شعبے سے متعلق اپنی آرا کا اظہار کرتے رہیں گے۔ آغاز کریں گے نواز شریف کی بیماری سے۔ ہمارے ساتھ کمل شہزاد اسلام آباد سے موجود ہیں، جان لیتے ہیں کہ ان کا نام ای سی ایل سے نکال دیا گیا یا نہیں نکالا گیا، کیونکہ نواز شریف کے اہل خانہ نے، نواز شریف کے ورثہ نے ان کا نام ای سی ایل سے نکالنے کی درخواست کر دی ہے۔ جی آصف شاہ۔ جی دیکھیں رائے صاحب، سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کا نام ای سی ایل سے نکالنے کے لیے وزارت داخلہ کو باقاعدہ درخواست دے دی گئی ہے شریف فیملی کی جانب سے کہ سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کی طبیعت جو ہے وہ انتہائی خراب ہے، لہٰذا ان کو بیرون ملک اب علاج کرانے کے لیے جانا ہے، لہٰذا ان کا نام ای سی ایل سے نکال دیا جائے۔ مریم نواز شریف صاحبہ نے بھی آج احتساب داد کے باہر گفتگو کرتے ہوئے کہا تھا کہ میاں صاحب کے پلیٹلیٹ جو ہیں وہ انتہائی کم ہو گئے، اور ادویات سے بھی اس میں بہتری نہیں آ رہی ہے، تو اب ان کو جو ہے بیرون ملک علاج جو ہے وہ ان کا کرانا ضروری ہو گیا ہے۔ دوسری اہم بات یہ ہے کہ سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کی اب مرضی یا نامرضی نہیں چلے گی، کیونکہ جو ان کے پلیٹلیٹس ہیں وہ انتہائی کم ہیں۔ اب ڈاکٹروں نے فیصلہ کرنا ہے کہ ان کا علاج کہاں کرانا ہے، تو باقاعدہ درخواست جو ہے وہ وزارت داخلہ کو دی جا چکی ہے۔ کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے تھے آج میڈیا میں کہ اب یہ درخواست جو ہے وہ کابینہ کے پاس جائے گی اور پھر کابینہ کی منظوری ہوگی، لیکن جو ہم نے پوچھا ہے وہ قانونی ماہرین سے جو وزارت داخلہ کے، تو اہم بات یہ ہے کہ وزارت داخلہ کے پاس اختیار ہے کہ وہ کسی کا بھی نام ای سی ایل میں ڈالتی ہے اور پھر کسی کا بھی نام ای سی ایل سے نکال دیتی ہے، کیونکہ جب پرانا جو انصار صاحب کا زمانہ تھا تو اس وقت ان کا کہنا تھا کہ ہزاروں لوگوں کے نام جو ہیں وہ ای سی ایل میں ڈلے ہوئے ہیں، بغیر سوچے سمجھے ڈال دیتے ہیں اور پھر نکالتے نہیں ہیں، تو پھر یہ وزارت داخلہ جو تھی اسی کا اختیار ہے کہ وہ اب نام نکال سکتی ہے۔ تو کیونکہ کابینہ کا اجلاس جو ہے وہ منگل کو ہونا ہے، اور منگل تک اگر انتظار کرنا پڑے گا اگر کابینہ سے، تو وزارت داخلہ کے پاس اختیار ہے، سیکٹری داخلہ کے پاس، کہ وہ ان کا نام جو ہے وہ ای سی ایل سے نکال سکتے ہیں۔ اگر ان کا نکال دیتے ہیں نام، تو پھر جو ذرائع میں بتا رہے ہیں اس کے مطابق جو آئندہ آنے والا ہفتہ ہے اس میں کسی وقت بھی میاں صاحب جو ہیں وہ پاکستان سے جا سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ مریم نواز شریف اپنے والد کے ساتھ سفر کرنا چاہتی ہیں۔ مریم نواز یہ تقاضا کر رہی ہیں کہ انہیں ان کے والد کے ساتھ جانے دیا جائے۔ اس حوالے سے انہوں نے وکلا کے ساتھ مشاورت بھی شروع کر دی ہے، اور ان کے وکلا ایک متفرق درخواست، مسلینیس اپلیکیشن فائل کرنے کے اوپر غور کر رہے ہیں تاکہ ان کا پاسپورٹ جو عدالت کے اندر جمع کروایا گیا ہے وہ واپس لیا جا سکے۔ مریم نواز آج صبح 14 شوگر مل کیس کے اندر پیش ہوئی۔ مریم نواز نے اس موقع پر اپنے والد کی صحت سے متعلق کیا بتایا، سن لیجیے۔ صحت ابھی کافی کریٹیکل ہے، اور اسٹیرائڈز اور جو بھی پاکستان میں اویلیبل ٹریٹمنٹ ہے، پلیٹلیٹس انہانسنگ میڈیسنز ہیں، ڈرپس تھیں وہ لگائی انہوں نے، لیکن وہ کام نہیں کر رہے، اور ان کا روزانہ کی بنیاد پہ جو پلیٹلیٹ کاؤنٹ ہے وہ ڈراپ کر رہے ہیں۔ جو بھی اویلیبل آپشنس تھی وہ ایگزاسٹ کر لی ہیں، جو بھی اویلیبل ٹریٹمنٹ تھا پاکستان میں وہ کیا ہے، لیکن ان کو اس کا کاز ابھی تک ڈائگنوز نہیں سکتا ہے۔ باہر جانے کے حوالے سے تو میاں صاحب کے اپنے ڈاکٹرز ہیں، جو سروسز ہاسپٹل کا بورڈ ہے، جو سرکاری ڈاکٹرز ہیں، انہوں نے بھی یہ ریکمنڈیشن دی، اور میاں صاحب کا اپنا جو پرائیویٹ بورڈ بنا ہے انہوں نے بھی یہ ریکمنڈیشن دی ہے۔ لیکن میاں صاحب کو باہر جانا پڑتا ہے، تو ان کو ضرور جانا چاہیے، ان کی زندگی اس وقت بہت ضروری ہے۔ جی عبداللہ ملک صاحب، متضاد آ رہا ہے اس حوالے سے۔ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں، کچھ قانونی اور آئینی ماہرین کا کہنا یہ ہے کہ مریم نواز کی جو درخواست میاں محمد نواز شریف کا نام ای سی ایل سے نکالنے کے لیے دی گئی ہے، وہ وزارت داخلہ کے بعد دوبارہ کیبنٹ کے پاس جائے گی، اور کیبنٹ اس کا حتمی فیصلہ کرے گی۔ ہمارا آئین، ہمارا کانسٹیٹیوشن اس حوالے سے کیا کہتا ہے؟ دیکھیے، جہاں تک ای سی ایل میں نام انکلوڈ کرنے کا تعلق ہے، اس میں ایک تو کسی عدالت کے حکم کی بنا پر، جس طرح نیب ہے یا ہائی کورٹ ہے، ان کے حکم پر یہ نام انسرٹ، یہ نیب کی درخواست پر ڈالے گئے تھے، جی جی۔ پھر دوسرا ہوتا ہے کہ جو حکومت ہے، حکومت میں کیبنٹ،
حکومت اگر کہتی ہے کہ فلاں کا نام اس بنیاد پر ای سی ایل میں ڈال دیا جائے تو اور پھر اس کا نکالنے کا پروسیس بھی یہی ہے، اگر حکومت نے ڈالا ہے تو پھر کیبنٹ میں جا کے اپروول ہوگی، اگر کورٹ سے ڈالا ہوا تو پھر کورٹ سے رجوع کرنا پڑے گا۔ لیکن چونکہ اس میں دو تین چیزیں ہیں، پہلی بات یہ ہے کہ محمد نواز شریف صاحب کی جو ضمانت کی درخواست ہے وہ کنڈیشنلی 60 ڈیز پر اسلام آبادی کورٹ دے چکی ہے اور اس پہ یہ لکھا ہوا ہے کہ اگر مزید چاہیے ہوگا تو وہ حکومت سے رجوع کریں گے، لہذا وہ یقیناً ان کے پاس بیل تو ہے۔ اب چونکہ ان کا نام ای سی ایل میں ہے تو انہوں نے حکومت سے رجوع کر لیا اور حکومت آج خبریں بھی ہیں کہ اس پہ سوچ رہی ہے، اور یقیناً چونکہ ان کی جو بیل تھی وہ اس بنیاد پر دی گئی تھی، ان سیریس ان کی لائف کو تھریٹس ہیں، لہذا حکومت ان کو جانے کی اجازت اوبیسلی دے دے گی۔ اب آپ کا جو دوسرا سوال ہے اس میں یہ ہے کہ یقیناً یقینی طور پر جو کورٹ میں کہا گیا تھا کہ میاں نواز شریف کے ساتھ ساتھ مریم نواز صاحبہ کا بھی نام ای سی ایل میں شامل ہے، تو پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ اپنی درخواست دیں گی وزارت داخلہ کو، وزارت داخلہ بھیجے گی کیبنٹ کمیٹی کو، دوسری بات یہ ہے کہ ان کا چونکہ پاسپورٹ ہائی کورٹ میں سلنڈر ہو چکا ہے، اب انہیں کورٹ سے بھی رجوع کرنا پڑے گا، یقیناً یہ ایک پروسیس ہوتا ہے لیکن اس پہ انکار نہیں ہوتا۔ جب وہ کورٹ میں رجوع کریں گی، کورٹ ان کا نام ایک تو سوری جو ان کی پاسپورٹ ہے سلنڈر ہونے کا وہ اس بنیاد پر کہ ان کے والد صاحب کی طبیعت سخت خراب ہے، ان کو دیکھ بھال کرنے کے لیے جانا ہے۔ عام آدمی کو اس قسم کی سہولیات مل جاتی ہیں کیا؟ عام آدمی کا پاسپورٹ اگر اس طرح سلنڈر کیا گیا ہو تو کیا اس کو بھی یہ سہولت مل جائے گی کہ وہ سمپل ایک درخواست دے اور جا کر کہے کہ جی میرا پاسپورٹ واپس دے دے، میرے ابا کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، تو اس کو بھی مل جائے گا؟ دیکھیے یہ آپ نے ایک بڑا ایسا کوسچن پوچھا ہے جو بڑا، چلیے ضمانت ہو گئی، تیمارداری آپ کر رہی ہیں، آپ کرتی رہیے، لیکن اگر کوئی جرم ہے حکومت یا تو یہ ثابت کر دے 2-4 دنوں کے اندر کہ جرم ہے، یہ ثبوت ہے، لیجیے جی ہم اسے سزا دیتے ہیں، اگر کوئی جرم نہیں ہے لٹکا رہے ہیں تو پھر آپ ان کو ایکوئٹ کریں، آپ ان کے خلاف جو ایف آئی آر جو کیسز جو ریفرنسز ہیں انہیں کویش کریں، بصورت دیگر قانون کو موم کی ناک بنانا تو کسی حد تک جسٹیفائی نہیں ہے۔ دیکھیں اس پورے پروسیس میں چونکہ ہم دیکھتے رہے ہیں عدالتوں کی کاروائیاں بھی، اس پورے پروسیس میں آپ کو وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ دو انسٹیٹیوشن جو ہے نا وہ بری طرح لوگوں کا ان سے اعتماد اٹھا ہے، ایک جو ہمارے اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس ہے، دوسرا جو ہماری عدالتیں ہیں۔ جو آپ نے کوشچن کیے یہ بڑا ویلڈ ویری امپورٹنٹ ون ہے، دیکھیے جب میرے لیے انصاف اور ہوگا دوسروں کے لیے اور ہوگا تو اس کا یہی ہوگا۔ میں اور آپ کتنے عرصے سے یہ پروگرامز کر رہے ہیں، ابھی آپ کے پروگرام سوالوں کا وہ آنے ہیں، گزشتہ 37 سالوں سے کون لوگ حکومت میں تھے، کنہوں نے کس کے لیے کیا کیا، یہ سارے کا سارا جب چلتا رہا سینیریو، آج 37 سال بعد ہمارے ہاں ہم اس قابل نہیں ہو سکے کہ ہم اچھے انسٹیٹیوشن بنا سکیں ہیلتھ کے، ہم عدالتی جو نظام کو بہتر کر سکیں۔ اب آپ نے کہا کہ غریب کے لیے، نہیں بھائی میرے غریب کے لیے پاکستان اور عدالتی نظام اور اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس اور ہے، جو اشرفی ہے اس کے لیے بالکل یکسر مختلف۔ ابھی 42 ایسے لوگ ہیں، میں نے ایک لسٹ منگوائی ہے ہوم ڈپارٹمنٹ سے، جو زندگی اور موت کی کشمکش میں ہیں، وہ بھی بیہائنڈ دی بار ہیں پورے پنجاب میں سے، لیکن کیا ان کے لیے بھی ایسا ہی انصاف ہے؟ کیا ان کے لیے بھی ہفتے والے دن جمعے والے دن عدالتیں لگتی ہیں؟ کیا ان کو بھی ان بنیادوں پر عدالتیں انصاف دے سکیں گی کہ وہ ان کی زندگی کو تھریٹس ہے؟ کیا ان کے ساتھ بھی ان کے بچوں کو باہر جانے کی اجازت ہوگی؟ نہیں، ایسے نہیں ہے۔ کیا ان کی رگوں کے اندر دوڑنے والا خون نیلے رنگ کا ہے، پیلے رنگ کا ہے، کالے رنگ کا ہے، اور ان کی رگوں کے اندر جو خون دوڑتا ہے وہی سرخ ہے؟ کیا ہمارے اور عام آدمی کے سینے کے اندر دل نہیں ہوتا، یا ان کے لواحقین پتھر کے بنے ہوتے ہیں، ایک ہی گوشت پوش کے انسان ہے، ایک ہی طرح کا ہمارا میکانزم ہے؟ تو پھر یہ کیسے ممکن ہے ملک صاحب کہ درد اور تکلیف ان اشرافیہ سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو زیادہ ہوتی ہو، ان کی جانوں کو خطرے زیادہ ہوتے ہوں، اور ایک عام آدمی کو دکھ درد تکلیف جو ہے وہ اس لیول پہ نہ ہوتا ہو؟ دیکھیے ہمارے آئین اور ہمارے قوانین میں ایسے لکونے موجود ہیں کہ جب بڑے وکیل، اب دیکھیں نا بڑے بڑے وکلاء آ جاتے ہیں، اب وہ غریب آدمی کی پیروی تو نہیں کریں گے، جب بڑے وکیل عدالتوں میں پیش ہوتے ہیں وہ ایسی تذیرے لاتے ہیں کہ جو لکونے ہوتے ہیں ایکسپلائٹ کرتے ہیں، وہ امیر کے لیے انصاف لے جاتے ہیں اور جب غریب وہی چیز لے کے جاتا ہے تو ان کے لیے انصاف نہیں ملا۔ مثلا میں یہ سوچ رہا ہوں کہ یہ 42 لوگ یہ زندگی اور موت کی کشمکش میں ہیں، ان کے لیے ایک ریٹ فائل کروں، میں دیکھوں گا کہ کیا ان کو بھی ویسا ہی انصاف ملتا ہے جو ہم دعا کرتے ہیں ہر اس شخص کے لیے جو زندگی اور موت کی کشمکش میں ہے، اللہ تعالیٰ اس کو صحت یابی عطا کرے۔ لیکن جب وہ عدالتوں کے فیصلوں کے بعد بیہائنڈ دی بار چلا جاتا ہے تو وہ مجرم ہوتا ہے، اس میں اور عام آدمی کوئی فرق نہیں ہوتا۔ تو اب مجرموں میں بھی تقسیم ہونے لگی ہے، بڑے مجرم کے لیے اور انصاف ہے، عام مجرم کے لیے اور ہے۔ تو آپ کا کوشچن بڑا ویلڈ ہے، لیکن آپ بڑی درد دلی کے ساتھ
بڑے آپ نے پروگرام کیے, رونا بھی آتا تھا اس پروگرام میں, ہم روئے بھی ہیں, لیکن ان لوگوں کو میں یقین جانی, میں آپ کہنا چاہتا ہوں رائے صاحب مجھے کہنے دیجیے گا آپ کے پروگرام کی وساطت سے, کہ آپ کہا کرتے تھے ڈرے خدا کے اس وقت سے, اور وہ وقت آیا, لوگوں نے دیکھا, ہم دیکھ رہے ہیں, ہم ان حکمرانوں کو بھی کہتے ہیں کہ ڈرے اس وقت سے, پچھلوں کا انتقام جاری رکھے. ہاں آپ نے صحیح کہا, عام آدمی کے لیے آج بھی وہی بیماریاں ہیں. لیکن ملک صاحب, عمران خان نے تو کہا تھا کہ اس ملک میں دوہرے نظام کو ختم کروں گا, ان کا تو جو پنچ لائن تھی ان کے انتخابی مہم کی وہ یہی تھی کہ اس ملک سے دوہرا نظام ختم ہوگا. کیا ڈیڑھ سال کے بعد بھی اس دوہرے نظام کو ختم کرنے کے لیے کوئی ایک قدم بھی نہیں اٹھایا گیا؟ کم از کم عدالتی نظام کو بہتر ہو جانا چاہیے تھا, کم از کم ہسپتالوں کے اندر سہولیات سب کے لیے یکساں ہو جانی چاہیے تھی. یہاں پر اگر کوئی قیدی جیل سے لایا جاتا ہے تو وی وی آئی پی پروٹوکول دیا جاتا ہے, 6-6 لاکھ روپے کے بل بن جاتے ہیں جو حکومتیں بھرتی ہیں, اور اس کے بعد ان کو تشویشناک حالت ہونے کی بنا پر گھروں میں منتقل کر دیا جاتا ہے. کس قسم کا یہ انصاف ہے ملک صاحب؟ دیکھیں دو چیزیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ جو عمران خان صاحب نے کہا تھا ہمیں بھی بڑی امیدیں تھیں, لیکن وہ اب امیدیں دم توڑتی نظر آ رہی ہیں, کیونکہ عمران خان صاحب ان بیماریوں کی طرف, سٹرکچرل تبدیلیوں کی طرف نہیں جا رہے جن کی وجہ سے سارے کا سارا آوا بگڑا ہوا ہے. اب دوسری اہم بات یہاں پر تو کاسمیٹک سرجری بھی نہیں ہو رہی, نہیں ہو رہی, بالکل نہیں ہو رہی. اور دوسری اہم بات یہ کہ دیکھیں 37 سالوں میں جو کچھ ہم نے اس ملک کے ساتھ کر چھوڑا ہے, خوف آتا ہے اور وہ اب سمرنے والا نہیں ہے. یہ وہ بیماری ہے جس میں اب کاسمیٹک تبدیلیوں کی یا کوئی اس کو ڈسپرین ملک صاحب نہیں ہے. 37 سال تو آپ پولیٹیکل ریجیمز کے بتا رہے ہیں, ملک بنے 70 سال ہو گئے ہیں, 70 سال میں کس کس نے کس کس انداز میں اس ملک کو نہیں لوٹا, شاید اس کا ذکر ٹیلیویژن سکرین کے اوپر کرنا مشکل ہوگا. میں ایک چیز سوری ایڈ کر دوں, میں 37 سال ایک خاندان کی بات کر رہا ہوں. آج وہ جو عدالتوں سے, جن عدالتوں کو دیکھیں, یہ بھی کیا ستم ظریفی کی بات ہے, جن عدالتوں کو آپ ملائم کرتے رہے ہیں, جن 5 ججوں کو آپ ملائم کرتے رہے ہیں, آج انہی کے پاس آپ کو انصاف کے لیے جانا پڑے. یہ دیکھنا, یہ ہے دوہرا معیار. اب اس کو عوام کو جس کے لیے پروگرام کرتے ہیں یہاں بیٹھ کر, اب وہ جب تک وہ نہیں سمجھیں گے, جب تک وہ اپنی ووٹ کی پرچی کے تقدس کو نہیں سمجھیں گے, رائے صاحب میرے اور آپ کے ساتھ اور کروڑوں لوگوں کے ساتھ یہ دھوکے ہوتے رہیں گے. میں 37 سال اس لیے کرتا ہوں کہ 37 سال ایک خاندان نے حکومت کی ہے, 37 سال کم نہیں ہوتے. دنیا کے شاید کسی خطے میں ہم کہتے ہیں کہ فلاں حکمران اتنے سال کی ہے, یہاں تو ایک خاندان حکومت کر رہا ہے. اب وہ کیا وہ خاندان اپنے لیے کوئی اچھا اسپتال ہی نہیں بنا سکا؟ مطلب جب ہم یہ مستند بات ہے ہائی کورٹ کے عدالتوں میں, تعزیروں میں, کہ جناب پاکستان میں وہ اس بیماری کا علاج نہیں ہے, تو بھائی اگر اس بیماری کا علاج بڑے آدمی کے لیے نہیں ہے تو غریب آدمی کے لیے تو بالکل ہی نہیں ہے. وہ تو سوچنا ہوگا رگڑ کہ رگڑ کر مر جائے گا. اور جیسے کہ ملک صاحب نے کہا کہ 42 کے قریب ایسے افراد پنجاب کی جیلوں کے اندر موجود ہیں جو سویئر کنڈیشن کے اندر ہیں, جو تشویشناک حالت کے اندر ہیں, اور اس حوالے سے ایک رٹ بھی دائر کی جا رہی ہے. یقیناً ہم بھی ملک صاحب کے ساتھ اس رٹ پٹیشن کے اندر پارٹی بنیں گے, ہم اپنی جانب سے بھی یہ درخواست دائر کریں گے, اور پھر دیکھیں گے کہ ہمارا نظام عدل کہاں کھڑا ہے. کیا ان 42 افراد کو بھی اس قسم کی سہولیات دی جاتی ہیں؟ کیا ان لوگوں کا بھی اسی طرح پروٹوکول کے ساتھ سرکاری ہسپتالوں کے اندر علاج کروایا جاتا ہے؟ اور اگر ان کا علاج یہاں پر ممکن نہیں ہے تو کیا انہیں بھی بیرون ملک بھیجوانے کے لیے تمام تر سہولیات دی جائیں گی یا نہیں دی جائیں گی؟ آنے والا کل اس حوالے سے بہت زیادہ کلیئر ہوگا انشاءاللہ. اگلی کہانی کی طرف آپ کو لیے چلے. اگلی کہانی ڈاکٹر سے متعلق ہے. پنجاب کے اندر ڈاکٹرز نے ہائی کورٹ کے حکم کے بعد ہڑتال ختم کر دی ہے, چونکہ لاہور ہائی کورٹ نے یہ قرار دیا تھا کہ ڈاکٹروں کی ہڑتال جائز نہیں ہے, یہ ناجائز ہڑتال ہے. سو ہڑتال ختم کر دی گئی, اسٹیک ہولڈرز مل کے بیٹھیں گے اور پھر اس کے اوپر بات ہوگی کہ نیا سسٹم, جو نیا آرڈیننس لایا جا رہا ہے, کیا وہ آئین اور قانون سے متصادم ہے یا نہیں ہے. جبکہ دوسری جانب اگر ہم دیکھیں تو خیبر پختونخوا, جو کہ تبدیلی کا گڑھ تھا, جہاں سے تبدیلی کا آغاز ہوا تھا, جہاں سے عمران خان نے حکومت سب سے پہلے بنائی, وہاں پر آج ہڑتال کا 45واں دن ہے. پشاور اور خیبر پختونخوا کے ہسپتال 45 دن سے بند ہیں. ہمارے ساتھ ہمارے رپورٹر نواب شیر موجود ہیں, ان سے جان لیتے ہیں کہ مریضوں کی حالت کیا ہے, کوئی ان کا پرسان حال ہے بھی یا نہیں. جی نواب شیر. جی بالکل, پشاور سمیت جو خیبر پختونخوا کے سرکاری اسپتال ہیں ان میں گرینڈ ہیڈ لائنز اور جو پیرامیڈکس ہے ان ہے وہ بدستور جاری ہے. آج ان کے ہڑتال کا 45واں دن ہے. ہڑتال کی وجہ سے جو ایمرجنسی کے علاوہ باقی جو تمام سروسز ہیں وہ بالکل معطل ہو چکی ہے, جس کے باعث مریضوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور وہ علاج کے لیے
दर दर की ठोकरें खा रहे हैं और वो बिल्कुल अस्पतालों में रुल रहे नवाब शेर। अब जो शख्स अस्पताल आता है उनमें से कुछ लोग तो ऐसे होते हैं जो अल्लाह के आसरे पर होते हैं, नजला जुकाम बुखार हुआ चलिए हफ्ते 15 दिन के अंदर ठीक हो जाएगा, कोई सेल्फ मेडिकेशन हो जाएगी, लेकिन कुछ सीवियर किस्म के लोग भी आते हैं, उनके इलाज के हवाले से ये डॉक्टर्स क्या कर रहे हैं? जी बिल्कुल, जैसा कि आपने कहा कि यहाँ पर जो होते हैं ज्यादातर जो सीरियस केस भी आ जाते हैं, तो आज भी मेरी चंद मरीजों के लवाइकिन के साथ बात हुई है, तो उनमें से एक जो था उनका बेटा बहुत ज्यादा ही सीरियस था और वो बेचारा बिल्कुल वो रो रहा था। उनका यही कहना था कि इन डॉक्टरों की हड़ताल की वजह से उनका बेटा मौत के दिहाने पे पहुंचा हुआ है, लेकिन ये डॉक्टर उनके लिए कुछ नहीं कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर ये जो डॉक्टर है, कुछ सीनियर डॉक्टर मौजूद होते हैं अस्पताल में, तो वो इनका थोड़ा बहुत इलाज कर लेते हैं, लेकिन ज्यादातर जो डॉक्टर है वो हड़ताल पे है और ज्यादातर जो पैरामेडिक मामला है वो भी हड़ताल पे है, तो जिसके पास जो मरीज है उनको शदीद किस्म की मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है और वो अस्पताल। नवाब शेर, ये तब्दीली सरकार क्या कर रही है? क्या डॉक्टर्स के साथ मिल बैठने का कोई प्लान है, किसी मुआहदे के ऊपर, किसी इशू के ऊपर कोई बातचीत चल रही है, या अल्लाह के आसरे पर छोड़ा है? जैसे BRT अल्लाह के आसरे पर है, इसी तरह मरीज भी अल्लाह के आसरे पर है। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने कहा कि जो तब्दीली सरकार है, इन लोगों ने तो सेहत इस्लाहात में तब्दीली के बहुत बड़े बड़े दावे किए थे और उन लोगों का ये भी कहना था कि हम सेहत के शोबे में इस्लाहात लेके आ रहे हैं, लेकिन अगर देखा जाए तो हुकूमत भी अपने मौके पर डटी हुई है, खासकर जो सूबाई वजीर सेहत है वो बिल्कुल अपने मौके पर डटा हुआ है और उनका यही कहना है कि वो इस एक्ट पर अमल दरामद करेगा चाहे कुछ भी हो जाए। वो इसके साथ साथ वो ये भी कह रहे हैं कि हम डॉक्टरों के साथ मुज़ाकरात के लिए संजीदा है और हम उनके साथ मुज़ाकरात करना चाहते हैं, लेकिन दूसरी जानिब जो ग्रैंड हेडलाइंस है, जो हड़ताली डॉक्टर है, उन लोगों का कहना है कि जो हुकूमत है और खासकर जो सूबाई वज़ीर सेहत है वो बिल्कुल भी उनके साथ मुज़ाकरात के लिए संजीदा नहीं है। चंद दिन पहले, चंद हफ्ते पहले ये जो ग्रैंड हेडलाइंस है इनका एक वफद जो वफाकी वज़रा है उनके साथ इनके मुज़ाकरात भी हुए थे, तो ये काफी मुतमईन भी थे कि उनकी तरफ से उनको कोई मजबूत जवाब मिलेगा, लेकिन वो जो अफाकी वज़रा थे उनके साथ उनके मुज़ाकरात वो भी नाकाम हुए, तो इसकी वजह से जो डॉक्टर थे उन्हें मायूसी फैल गई और उन लोगों बहुत बहुत शुक्रिया नवाब शेर, आपका हालात आपने खुलकर बयान कर दिए, मामले को लटकाया जा रहा है, सिर्फ इंगेज किया जा रहा है, सोल्यूशन की जानिब कोई नहीं आ रहा, कम से कम इन डॉक्टर्स को थोड़ा सा ख्याल करना चाहिए कि इनकी हड़ताल की वजह से कितने लोग जो है वो परेशानी का शिकार है, लेकिन वो डॉक्टर्स भी क्या करें जब हुकूमत उनके मुतालबात की जानिब जो है वो संजीदगी के साथ गौर करने के ऊपर तैयार नहीं है। अब्दुल्ला मलिक साहब, लाहौर हाईकोर्ट फैसला दे चुकी है कि डॉक्टर्स की हड़ताल गैर आईनी गैर कानूनी है, क्या इस रिट पिटीशन को नजीर बनाकर पेशावर हाई कोर्ट के अंदर जाया जा सकता है? देखिए राय साहब, आपने बड़ा अच्छा क्वेश्चन किया, हजारों लोग आपको देख, लाखों लोग आपको देख रहे होंगे, ये उनकी दिल की बिल्कुल आवाज होगी। पहली बात तो यह है कि सेहत और तालीम जो बुनियादी इंसानी हकूक हैं ये प्रोवाइड करना रियासत की जिम्मेदारी है। अगर स्ट्राइक थी भी तो ये हुकूमत को उस वक्त को चाहिए था कि वो उसके लिए कोई मुतबादल अरेंजमेंट करते, ये नेगलिजेंस है हुकूमत के पार्ट पर, बिल्कुल इसके खिलाफ क्रिमिनल केसेस भी, कल भी लाहौर हाईकोर्ट में कहा था क्रिमिनल केसेस बनते हैं। अब दूसरी बात यह है कि जब हम लाहौर हाईकोर्ट में गए थे तो हमने ये कहा था कि दस्तूर का जो आर्टिकल 4 और 5(2) हैं इसके मुताबिक ये डॉक्टर्स हैं, इनकी जिम्मेदारी है कि वो जो मुल्क की आइन है या जो कवानीन है उनको फॉलो करें, उनकी पाबंदी करें, उनके साथ मुखलिस हों। दूसरी अहम बात यह थी कि 26 रोज हो गए थे पंजाब में हड़ताल चल रही थी, लेकिन लाखों मरीजों को उनके इनडोर में देखा नहीं जा रहा था। अदालत ने बिल्कुल इस इमरजेंसी को लेते हुए दो दिन में ये कल फैसला सुनाया। पहली बात तो ये है कि जो लाजमी सर्विसेज हैं उसमें हेल्थ भी आती है, लाजमी सर्विसेज में डॉक्टर स्ट्राइक पे जा ही नहीं सकते, ये एथिक्स के खिलाफ दुनिया भर में। जी जी बिल्कुल, एसेंशियल सर्विसेज में आता है, जरूरी जो कानूनी है नहीं जा सकते, क्योंकि कल YDA के एक डॉक्टर जो है वो मुसलसल इसी पॉइंट के ऊपर रुके हुए थे कि ये एसेंशियल सर्विसेज नहीं है। बिल्कुल, उन्होंने कहा जी एसेंशियल सर्विस है। दूसरी बात यह है कि उन्होंने पाकिस्तान मेडिकल काउंसिल को बुलाया कि अब तक आपने क्या किया, आपने इनके लाइसेंसेस क्यों नहीं विड्रॉ किए। तीसरी अहम बात यह है कि फिर उन्होंने फिजिशियन और सर्जन से कहा कि आपके जो ट्रेनी होते हैं, ट्रेनी एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करता है कि मैं ड्यूरिंग ट्रेनिंग में किसी किस्म की स्ट्राइक में वायलेशन में नहीं चलूंगा, उसकी जो ट्रेनिंग होती है टर्मिनेट हो जाती है।
ये सारे के सारे चीजें हुकूमत को भी पता है, लेकिन हुकूमत भी टस से मस नहीं की। मतलब जब तक हम हाई कोर्ट में नहीं गए थे, अदालत ने पूछा कि अभी तक आपने क्या किया, तो उन्होंने कहा 18 अक्टूबर को हमने कमेटी बनाई थी। देखे ना, ये रास्ता तो हमने उनको डॉक्टरों को लेके दिया। आपने बिल्कुल सही कहा, डॉक्टरों को भी फंडामेंटल राइट है, हम उनका भी दफा कर रहे हैं, लेकिन हम ये कभी अलाउ नहीं करेंगे कि डॉक्टर स्ट्राइक करके बैठ जाए। देखना जिस इश्यूज को लेकर डॉक्टर चल रहे हैं, आप समझते हैं कि वो इश्यू किसी हद तक जस्टिफाइड? डेफिनेटली आपने रिट पिटीशन फाइल की थी, तो आपको ये भी इल्म होगा कि उनके मुतालबात क्या है, उनके इश्यूज क्या है। वो ये कहते हैं कि अस्पतालों को निजकारी के जिम्मे में लाया जा रहा है, हुकूमत कहती है हम निजकारी नहीं कर रहे, लेकिन दूसरी जानब देखें तो जो सरकारी अस्पताल के टेस्ट हैं वो इंतहाई महंगे हो चुके हैं, डॉक्टर्स की फीसों में इजाफा हो चुका है, जो पर्ची है उसके अंदर इजाफा हो गया, 1 रुपए की पर्ची 50 रुपए की होगी। देखिए, आपने बिल्कुल सही कहा, इसी बुनियाद पर कि हमने ही कोर्ट को यही कहा था। कोर्ट और जो जैसे जवाब साहब हैं वो बड़े अच्छे हैं, उन्होंने इससे पहले भी 6-7 कवानीन बनाए हैं, और वो कवानीन पता कैसे बने थे कि अदालत अच्छा, मैं यहां पर आपको रोकना चाहूंगा। इस वक्त हमारे साथ यंग डॉक्टर्स के नुमाइंदा डॉक्टर आलमगीर मौजूद हैं, पेशावर से इनका ताल्लुक है, उनसे जान लेते हैं कि इस वक्त हड़ताल की सूरत हाल क्या है, उनके मुतालबात क्या हैं, क्या उनके मुतालबात भी वही हैं जो पंजाब के डॉक्टर्स के थे। डॉक्टर आलमगीर, वेलकम टू द शो। थैंक यू सो मच जसमीन भाई। डॉक्टर साहब, क्या मामला है? अब 45 दिन हो चुके हैं, गरीब मरीज जो है वो एड़ियां रगड़ रहे हैं, आप अपने नारेबाजी में मशगूल है। देखिए, ऐसी बात नहीं है, हम जो पहले मरतबा लोग अभी तक हमसे गिला करते थे कि डॉक्टर हमेशा के लिए अपने लिए आवाज उठाते हैं, अस्पताल बंद करते हैं अपने प्रमोशन के लिए और सैलरीज के लिए, ये पहली मरतबा है कि हम जो हड़ताल कर रहे हैं वो बेसिकली गरीब मरीजों के लिए है। तो बेशक आप ये कह रहे हैं कि आप गरीब मरीजों के लिए जो है हड़ताल की है और गरीब मरीजों का इलाज ही बंद कर दिया, अशराफिया से ताल्लुक रखने वालों का इलाज आप करते जा रहे हैं, जब आपकी हड़ताल थी नवाज शरीफ का इलाज तब भी हो रहा था, और केपीके के अंदर भी जो अशराफिया से ताल्लुक रखते हैं, अमीर लोग हैं, खानजादे हैं, उनका इलाज तो हो रहा होगा। नहीं, ऐसी बात नहीं है, जब हमने हड़ताल शुरू की थी तो ये सिर्फ गवर्नमेंट अस्पतालों में नहीं थी बल्कि ये प्राइवेट क्लिनिक्स में भी थी। और अभी आपको बताता चलूं कि हकीकत ये है कि अभी मैं आ रहा हूँ बठेला से, जो कि हमारा एक मतलब एक डिस्ट्रिक्ट लेवल हॉस्पिटल है, वहां से मैं आ रहा हूँ, तो वहां पर हमने बाकायदा तौर पर जो है एक कैंप बनाया हुआ है जहाँ पर हम फ्री मेडिकल कैंप जो है वो अरेंज करवा रहे हैं। अभी इतलात ये आ रही थी कि हमारे सवाबी में जो DHQ हॉस्पिटल है वहां पर भी हमारा जो फ्री मेडिकल कैंप है, मतलब हमने अपनी पर्ची बनाई हुई है, उसके ऊपर हम मरीजों का मुआयना भी कर रहे हैं, और जो लेबोरेटरीज वाले हैं उनसे हमने रابطہ किया है, वो 50% डिस्काउंट के ऊपर जो है उनके वो करा रहे हैं। देखिए, हम अपना प्रोटेस्ट तो रिकॉर्ड करवा रहे हैं, लेकिन हकीकत ये है कि आज 2-4 दिन के लिए मरीजों को जरूर तकलीफ होगी। मैं ये कभी नहीं कह रहा कि उनको तकलीफ नहीं होगी, तकलीफ जरूर होगी, लेकिन उनकी जो दायमी तकलीफ आने वाली है इस एक्ट के बाद, उसका हम खात्मा चाहते हैं। डॉक्टर साहब, कुछ मोटे मोटे निकात हमें बताइए कि इस एक्ट में है क्या, ये किस तरह आवाम दुश्मन है, कुछ लोगों को समझाइए। लोग तो आपके खिलाफ हुए बैठे हैं कि डॉक्टर्स ने हड़ताल कर दी है, लोग ये कहते हैं कि आप सियासी आलाकार बने हुए हैं, हम इस बात पर यकीन नहीं रखते। सो हमें समझाइए, हमें बताइए कि किस तरह ये एक्ट मुफाद आवा के खिलाफ है। जी जी जी, इस तरह है कि इससे पहले जो हमारे खैबर पख्तूनख्वा में एक्ट आया था, जो अभी पंजाब में आने वाला है, उसका नाम है MTI एक्ट। जब आप MTI एक्ट की तरफ आते हो, हमारे जो बड़े सरकारी अस्पताल है उसकी तरफ आप आते हो, तो वो प्राइवेटाइज हो चुके हैं। आप पूछेंगे कि किस तरह के वो प्राइवेटाइज हो चुके हैं, पहले उसकी पर्ची जो थी वो 10 रुपए की थी, 10 रुपए के ऊपर मरीज का सब कुछ जो है वो फ्री होता था। इमरजेंसी में जो भी मरीज आता था, चाहे उसका CT स्कैन था, चाहे उसका MR था, चाहे उसकी सर्जरी थी, चाहे जो कुछ भी था, वो फ्री हुआ करता था। आज उस पर्ची की कीमत उन्होंने जो है 150 रुपए लगा दी, फिर हाईकोर्ट वालों ने जो है उसकी कीमत दोबारा से 50 रुपए पे लेके आ दी। अब मेरी बात सुनिए कि जो टेस्ट हुआ करते थे, फुल ब्लड काउंट जो एक टेस्ट हुआ करता है वो पहले 200 रुपए का था, अब 600 रुपए का हो रहा है। एक्सरे चेस्ट जो था वो 80 रुपए का था, अब 300 रुपए का हो रहा है। आपका CT स्कैन जो OPD के मरीजों के लिए कभी 1300 रुपए का था, अब 4000 का हो रहा है। आपकी जो लिथोट्रिप्सी लेजर होती है, जो पथरी की हम इलाज करते हैं, वो 5000 रुपए में होता था गरीब मरीजों के लिए, ये सरकारी की मैं बात कर रहा हूँ। आज उसकी कीमत 8000 इन्होंने लगा दी, सिर्फ एक सेशन की 8000 रुपए कीमत इन्होंने लगाई,
और आपको बताता चलूं कि वो जो लेथोट्रिप्सी की सहूलत है वो एक गवर्नमेंट लेड लीडिंग हॉस्पिटल में वो ओपीडी मरीजों के लिए नहीं है, बल्कि जो लोग जो प्रोफेसर साहिबान वहां पर प्राइवेट प्रैक्टिस कर रहे हैं आईबीपी की शक्ल में, सिर्फ उनके प्राइवेट मरीजों के लिए वो मशीन है। उस मशीन की कीमत इन दोनों में 9 करोड़ रुपए से जो है वो ऊपर है। पहले 2 साल पहले उसकी कीमत जो थी वो 6 करोड़ और 30 लाख थी। अब मुझे ये बताए कि मेरे टैक्स से एक चीज जो है वो खरीदा गया है वो मेरे लिए है, आप मुझे उसकी सहूलत नहीं दे रहे हो, सिर्फ उन लोगों को दे रहे हो जो एक मतलब प्राइवेट प्रैक्टिस के दौरान वो लोग आते हैं, सिर्फ उनको वो सहूलत दे रहे हो और वो भी महंगे दामों। तो आलमगीर खान, आप इस हवाले से अदालत का दरवाजा क्यों नहीं खटखटाते? पंजाब के अंदर डॉक्टर्स को रिलीफ मिला है, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब और डॉक्टर से कहा गया है कि एक मेज के ऊपर बैठे हैं और इस एक्ट के ऊपर बात करें और उसके बाद उस एक्ट का मुसवदा अदालत को जमा करवाएं। देखिए जी, हमें तो मतलब अभी कुछ कहूंगा तो फिर कहेंगे कि मतलब आपने वो अदालत की तौहीन ही कर दी। हमने जब प्रोटेस्ट किया था हमारे ऊपर लाठीचार्ज हुआ था, हमने एक गमला तक नहीं एक फूल तक ने हमने नहीं छोड़ा था, क्योंकि कब से ये चीजें जो है वो चल रही हैं। जब हमारा केस जो है इन्होंने हमें जेल में डाल दिया, जब हमारा थ्री एमपीओ के मुताबिक जो आपका क्या है क्वेटा के हाईकोर्ट का एक डिसीजन आया था कि जिस डीसी ने फिर इस किस्म का ये जो 3 एमपीओ लगा लिया तो उसको जेल जाना पड़ेगा। मेरे सूबे में हाल यह है कि 3 एमपीओ मेरे ऊपर लगा, 15 दिन मैंने जेल में गुजारे और फिर डिसीजन ये आया कि डॉक्टर हजरत जो है वो बॉन्ड साइन करें कि वो आइंदा के लिए कभी स्ट्राइक नहीं करेंगे, पहली बात। दूसरी बात ये कल सुबह वो जाएंगे ड्यूटी पे रहेंगे तो तब इसको जो है वो हम जमानत देंगे और ये बॉन्ड साइन करेंगे। तो अगर इस किस्म के फैसले आते हैं तो ये तो अच्छा। डॉक्टर आलमगीर, ये बताइए कि आपके डॉक्टर्स के दरमियान भी फूट पड़ चुकी है, सुना है कि कुछ डॉक्टर्स जॉब पर आ गए हैं और कुछ हड़ताल के ऊपर है, बल्कि हुकूमत तो ये कहती है कि आटे में नमक के बराबर हैं अब आप लोग। जी बिल्कुल, तो उसे कहे कि आप लोगों को घबराने की जरूरत नहीं है कि हम आटे में नमक के बराबर है। अहमद इंस्टीट्यूट वाले कुछ लड़के आए थे जो कि मेरे ख्याल में इस्लामाबाद में एक इंस्टीट्यूशन है, तो वहाँ के कुछ लड़के आए थे तो इन्होंने उनको विजिट कराया लेड लीडिंग हॉस्पिटल का, वो टेक्नीशियन कोर्स वाले लड़के थे तो उनको लेबॉरेटरीज में बिठा दिया कि चूंकि हमारे साथ लोग काम नहीं करे तो आप लोग आ जाओ, पहली बात। दूसरी बात ये कि जिन डॉक्टरों की ये बात कर रहे हैं तो वो हकीकत यह है कि इन जो कि हमारे पास साथ होते हैं जो चाइना से एमबीबीएस करके आते हैं या अफगानिस्तान से एमडी करते हैं, तो जब उनके 4 साल वहां पर मुकम्मल हो जाते हैं तो 1 साल के लिए उनको एज इंटर्न यानी ट्रेनिंग के लिए भेजा जाता है, फिर वो वापस जाते हैं और फाइनल ईयर का एग्जाम नहीं इंटर्नशिप करते हैं, फिर उसके बाद वो फाइनल ईयर का एग्जाम देते हैं, उसके बाद हाउस जॉब के लिए आते हैं जब पीएमडी से क्लियर करते हैं। इन्होंने क्या किया कि लेडिंग हॉस्पिटल में और बाकी हॉस्पिटल में इन इंटर्निस्ट को जो अभी डॉक्टर्स हैं नहीं उनको ओपीडीज में बिठाया हुआ है और उनसे लोगों का इलाज करा रहे हैं और वो कह रहे हैं कानूनी हद तक किस ये बात किस हद तक जायज है कि आप एक ट्रेनी डॉक्टर को जिसका अभी फाइनल ईयर कंप्लीट नहीं है, जिसने हाउस जॉब नहीं किया है, आप उसको ओपीडी के अंदर बिठा दें, कानून क्या कहता है इस हवाले से? ये मुकम्मल तौर पर गैर कानूनी है। जब तक कि आपको पीएमडी से इजाजत नहीं देते कि हाँ अब आप हाउस जॉब के लायक हो, ये लोग जब आएंगे तो ये पीएमडीसी का एग्जाम देंगे, 3 एग्जाम्स होते हैं, 3 स्टेप्स होते हैं, जब वो क्लियर करेंगे इसके बाद ये हाउस जॉब कहीं जाकर कर सकते हैं। तमाम चीजों से पहले देखिए क्लिनिकल जो हम पढ़ते हैं, मरीज के जो बीमारियां होती है वो तो हम आखिरी साल में पढ़ते हैं, तो अभी तो उन्होंने आखिरी साल वो पढ़ा भी नहीं होता, उनको तो ब्लड प्रेशर रिकॉर्ड करना भी नहीं होता, आपको बताया कि बाहर। अच्छा डॉक्टर साहब, ये तो हो गई मरीजों की बात, अब आखिर में आखिरी सवाल आपसे ये जानना चाहूंगा कि डॉक्टरों की नौकरियों के हवाले से भी तो आप लोगों की रिजर्वेशंस है ना, आपके ऊपर भी कुछ सख्ती हो जाएगी, बायोमेट्रिक सिस्टम आ जाएंगे, आपको छुट्टी की इजाजत नहीं होगी, कुछ इस किस्म के मामला भी हैं, आपकी तकर्री हैं, आपके तबादले, इस किस्म के मामला भी चल रहे हैं? बिल्कुल गलत बात है, मेरा ताल्लुक जो है वो सवाद से है, मेरी पोस्टिंग जो है वो सवाती में है, मैं तो खुद इनसे कहता हूँ कि मेरे ट्रांसफर करा दे सवात में, कौन बेवकूफ होगा जो सुबह नौकरी पे जाएगा और शाम को अपनी माँ के साथ रहेगा? देखिए गलत बात है। दूसरी बात यह है कि मैं 18 ग्रेड में हूँ, मैं सीनियर रजिस्ट्रार जो है वो काम करता हूँ वहां पर गजू खान मेडिकल कॉलेज में, मैं तो एक सिविल सर्वेंट हूँ, मुझे तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। देखिए मैं तो जो लड़ाई लड़ रहा हूँ वो तो मैं मरीजों की लड़ाई लड़ रहा हूँ कि आप। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आप जिस किस्म के इकदाम कर रहे हैं, जैसे कि आपने कहा कि अगरचे सरकारी अस्पताल बंद है लेकिन आपने टेंट लगा रखे हैं, आपने अपनी जाती पर्चियां बनाई,
आई हैं जहां पर मरीजों का मुफ्त इलाज किया जा रहा है। चलिए, एहतजाज का ये तरीका हम समझते हैं कि किसी हद तक दुरुस्त है कि कम अज कम मरीज इलाज के बगैर नहीं जा रहे। प्रोग्राम के अंदर हम डिस्कस करते हैं कानूनी पहलुओं के ऊपर भी। पेशावर में होने वाली डॉक्टरों की हड़ताल किस हद तक जस्टिफाइड है, डॉक्टर्स के पास क्या रास्ता है, पेशावर खैबर पख्तूनख्वा के लोगों के पास क्या रास्ता है, इसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन यह वक्त हो एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, बात हो रही थी डॉक्टर्स की हड़ताल की खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, मरीजों की सूरत हाल आपको बताई डॉक्टर आलमगीर ने, जो कि डॉक्टरों के नुमाइंदा हैं। हमारे साथ अब्दुल्ला मलिक मौजूद हैं। अब्दुल्ला मलिक से जान लेते हैं, डॉक्टर्स के पास क्या कोई रास्ता मौजूद है या वो जिस रास्ते पे चल रहे हैं यही कानूनी रास्ता है? जी अब्दुल्ला मलिक, देखिए पहली बात तो यह है कि हम इस प्रोफेशन की हमेशा हिमायत करते हैं। 2012 से लेकर अब तक हमने डॉक्टर्स की हर जायज़ स्ट्राइक में और जायज़ हुकूक उनका साथ दिया। फिर अभी जैसे मैं सलाम पेश करना चाहूँगा जैसे साकिब अंसार साहब को कि उन्होंने इनकी 30,000 तनख्वाहें बढ़ाई हैं। देखिए ना, अब दुनिया के पूरे कवानीन अदालत को असिस्ट करने के लिए देखे, कहीं भी ये जो एथिक्स वाला प्रोफेशन है, लाजमी सर्विस वाला, स्ट्राइक्स इनका बुनियादी हक है ही नहीं। मैंने ILO के भी देखे हैं, देखे ना, ये वर्कमैन में नहीं आते, वर्कमैन में वो आते हैं लेबर वाले आते हैं, उनके लिए भी दुनिया के लाज हैं कि वो 7 डेज का नोटिस देंगे अगर उनके मुजाकरात कामयाब नहीं होते। फिर होता है यहाँ पे देखिए ना, यहाँ सियासत है या मरीजों की कोई नहीं हो रही, कहाँ कोई गलत सारे कहते हैं। पहली बात है एथिक्स के खिलाफ है जो इन्होंने ओथ उठा रखा, दूसरी बात यह है कि कॉन्स्टिट्यूशनल उसके राइट के खिलाफ है, तीसरी अहम बात यह है कि ये दिल्ली हाई कोर्ट का एक फैसला है कि एक दिन की तनख्वाह कट गई थी तो सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दी थी कि बिल्कुल ये एब्सेंटीज है, तो सारे नजीर है। फिर हमारी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जजमेंट्स हैं, हमारे बाकी सूबों की जजमेंट्स हैं, कोर्ट ने सारे का सारा ला रिप्रोड्यूस किया। और ये जो जजमेंट अभी आएगी 2 दिसंबर में, उसमें पाकिस्तान में डॉक्टर की स्ट्राइक बैन हो जाएगी, कभी भी नहीं हुआ करेगी। लेकिन हमने फिर भी रास्ता खोला, हमने इनसे कहा कि आप अपने जायज मुतालबात जो ड्राफ्ट है आप पाएं, अब 22 और 23 को डिस्कशन होगी उस पर। देखिए ये हम समझते हैं कि ये जो घुबरान है, ये जो बात डॉक्टर साहब कर रहे थे बात तो अच्छी है, लेकिन इनका डोमेन नहीं है, डोमेन ये हुकूमत का, ये हुकूमत तो जो कर रही है वो आपके सामने है। ऐसी तब्दीली को साथ सलाम पेश करने को दिल करता है जहां पर डॉक्टर्स जो हड़ताल के ऊपर हैं उन्होंने ही कैंप लगा लिया है कि चलिए गरीब मरीजों की दादरसी हम कर लेते हैं, हुकूमत तो इस काबिल नजर नहीं आती। आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। देखिए ना, पहली बात तो यही है कि ये दुनिया भर में होता है कि अगर लोग स्ट्राइक पे चले भी गए कि आपने मुतबादल क्या किया, मुतबादल कुछ नहीं, धड़े के धड़े बैठे हैं। अब अदालत ने पूछा क्या, अब कल कमेटी बनी जिसका नोटिफिकेशन कोर्ट ने कहा कि इसको रीशेड्यूल करें, ये जो स्टेक होल्डर इनको इन्वॉल्व करें। हम ये हमेशा से ही कहते हैं हुक्मरानों को कि कोई भी लॉ लाना है वो सिविल सोसाइटी के साथ, स्टेक होल्डर के साथ, मीडिया के साथ डिबेट करें ताकि जब वो इंप्लीमेंट होने जाए लोग उसको डाइजेस्ट करें, उसको फॉलो करें। जब आज ख्वाजा आसिफ भी कौमी असेंबली के अंदर कह रहे थे कि 12-13 एक्ट लाए गए हैं, ऑर्डिनेंस जिस तरह जिस अंदाज के अंदर बुलडोज किया गया है पार्लियामेंट को, अलमान अल हफीज आज अपोजिशन रो रही है, आवाम रो रहे हैं, तो किसके दादरसी मांगी जाए? अब ये जो लाहौर हाईकोर्ट का फैसला है क्या इसको नजीर बनाकर पेशावर हाईकोर्ट के अंदर कोई दरखास्त? कोई शक नहीं, कोई शक नहीं। मसलन अगर ये अगले 2 रोज में नहीं होता तो हम कोशिश करेंगे कि अगले हफ्ते में जाके यही जजमेंट लेके वहां जाके उन लोगों के लिए, करोड़ लाखों लोगों के लिए जो दिन न्यूज को देखते हैं, आपकी भी तसद है क्योंकि हम मिलकर काम करते हैं, आपकी टीम का हिस्सा है, वहां जाके यकीनन हम रिट फाइल करेंगे ताकि जो दादरसी लाहौर हाईकोर्ट ने दी है वो भी वहीं से दे, क्योंकि जो बुनियादी इंसानी हकूक है आइन के जो नीचे आते हैं वो चारों सारे पाकिस्तान के लिए हैं, इस लैंड ऑफ द लॉ के लिए, ये किसी एक सूबे के लिए नहीं है, ये हट धर्मी हुकूमत की, अदरवाइज तमाम जो प्रेसिडेंट हैं सुप्रीम कोर्ट के वो मौजूद हैं, लेकिन कोई करना नहीं चाहता। एक और बात आपको बता दूं आपके प्रोग्राम के साथ से, ये सिर्फ सिंगल हड़ताल नहीं है, यहाँ अस्पतालों में ठेकों का मसला है, ये अद्वियात की परचेज का मसला है, यहाँ पर जो रोस्टम बनता है वो कौन बनाता है, और इनके पीछे जो बड़े बड़े डॉक्टर हैं जो 1 घंटे के लिए आते हैं बाकी प्राइवेट प्रैक्टिस करते हैं, ये माफिया सर, ये माफिया अकेला नहीं है, मैनेजमेंट को दुरुस्त करने के लिए ये मैनेजरियल इश्यूज हैं और मैनेजरियल मसाइल को हल करने के लिए, उन्हें एड्रेस करने के लिए उनकी प्राइवेटाइजेशन जरूरी नहीं है, उनकी निजकारी जरूरी नहीं है, वहां पर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर बैठाना जरूरी नहीं है। वो लोग जो इन अस्पतालों के अंदर काम कर रहे हैं उनका किबला दुरुस्त कीजिए, उनके साथ सजा और जजा का ताल्लुक रखिए,
लिए, उन्हें मालूम हो कि अगर हम काम नहीं करेंगे तो हमें सजा मिलेगी, अगर हम बेहतर काम करेंगे तो हमें जजा मिलेगी, तभी ये निजाम, ये सिस्टम ठीक हो सकता है। बसूरत दीगर तब्दीली सरकार आपको साथ सलाम पेश करते हैं। अब बच्चों के साथ ज्यादती के मामले को टेकअप कर लेते हैं। पंजाब के अंदर गुज़िश्ता 10 महीनों का डाटा इकट्ठा किया गया तो हैरत अंगेज इंकशाफात सामने आए। हमारे रिपोर्टर खुर्रम मलिक ने इस हवाले से एक तहकीकी रिपोर्ट तैयार की है। खुर्रम मलिक के हवाले से क्या कहते हैं, उन्हीं से जानते हैं। जी खुर्रम मलिक। हाँ जी बिल्कुल राय साहब, इस साल रवां साल के 10 माह का रिकॉर्ड पुलिस का मरतब करता जो है दिन न्यूज़ ने हासिल की है और आज जो है उसको हम ऑन एयर कर रहे हैं। राय साहब, इंतहाई अफसोसनाक बात है कि 1219 केसेस जो है बच्चों और बच्चियों के साथ ज्यादती और बदफेली के जो है वो रिपोर्ट किए गए हैं रवां साल के 10 माह के दौरान पंजाब भर में। बिलखसूस अगर लाहौर की बात करें तो लाहौर जो है सर फहरिस्त रहा है राय साहब। 1219 मुकदमात में लाहौर ने जो है 182 मुकदमा सिर्फ लाहौर में। नंबर कौन सा है रैसब? कसूर का नंबर भी लाहौर जो है वो पीछे छोड़ गया है। लाहौर जो है सर फहरिस्त रहा है, उसके बाद जो है कसूर आता है, लेकिन लाहौर में 182 जो है मुकदमात दर्ज किए गए हैं। पहले तो रैसब मैं आपको बताना ये चाहूँगा कि 1831 बच्चों के साथ जो है बदफेली के वाकयात किए गए हैं, जिनमें 11 बच्चों को जो है बेदर्दी से बदफेली के बाद जो है वो कत्ल कर दिया गया है। उसी के साथ साथ आपको मैं ये भी बताऊँगा कि 372 बच्चियों के साथ जो है वो ज्यादती के वाकयात रवां साल के 10 माह में पेश आए, जिनमें 5 बच्चियों दरिंदगी का निशाना बनाने के बाद जो है वो कत्ल किया गया है। लाहौर की अगर बात करते चले तो 94 बच्चे बदफेली का जो है वो निशाना बने, इसी तरह 84 जो है बच्चियों को जो है निशाना बनाया गया है ज्यादती का। उसके साथ साथ लाहौर में 2 बच्चों को बदफेली के बाद जो है वो कत्ल कर दिया गया, 1 बच्ची को जो है ज्यादती के बाद जो है वो कत्ल कर दिया गया। ऐसा दूसरे नंबर पर बात करते चले तो फैसलाबाद रीजन में भी इस साल बहुत ज्यादा जो है ये वाकयात देखने को नजर आए हैं। रिपोर्ट के मुताबिक 140 जो है वो केस रिपोर्ट किए गए हैं। खाली फैसलाबाद रीजन की अगर बात करूं तो 101 इसमें बच्चे हैं, 140 के करीब जो है बच्चियों के साथ जो है ज्यादती की गई है। उसके बाद जो है उन्हें वहां पर रहे सब 1 बच्चे और 1 बच्ची को जो है वो कत्ल किया गया है, इसी बदफेली और ज्यादती जैसी दरिंदगी का निशाना बनाने के बाद। रहे सब उसके साथ साथ बावलपुर की अगर बात करूं तो वहां तो 160 जो है केसेस रिपोर्ट किए गए हैं, जबकि बावलपुर के मुल्तान की अगर रीजन की बात करूं तो 86 रिपोर्ट किए गए हैं केसेस वहां पर। डीजी खान में भी बहुत ज्यादा देखने को आया है, 105 केसेस जो हैं वो रिपोर्ट किए गए हैं, जिनमें 84 जो हैं बच्चों का बताया जाता है रिपोर्ट के मुताबिक बदफेली का निशाना बनाया गया, जिनमें 17 जो हैं बच्चियां शामिल हैं जो कि ज्यादती की निशाना बनी है और 1 बच्ची को जो है वहां पर ज्यादती के बाद कत्ल कर दिया जाता है। यकीनन राय साहब, पंजाब पुलिस जो है ज्यादती जैसे बच्चों के साथ ज्यादती को रोकने में मुकम्मल जो है वो नाकाम दिखाई दे रही है। मलिक, वो जो पोर्टल बनाया था प्राइम मिनिस्टर पोर्टल, उसका कोई फायदा हुआ? फौरी तौर के ऊपर इन्वेस्टिगेट किया जाएगा, आईजी हरकत के अंदर आ जाएगा? फिगर्स तो बता रहे हैं कि हालात जो है वो काबू में नहीं है हुकूमत के। ऐसे फिगर्स तो 1219 एक 10 माह के अंदर बहुत ज्यादा है। रवा साल के 10 माह के दौरान 1219 केसेस जो है रिपोर्ट किए हैं। रैसब, जैसे कि सीएम पोर्टल पीएम पोर्टल की पुलिस अफसरान को टेंशंस तो बहुत ज्यादा होती हैं, परेशान भी होते हैं कि जब ऊपर से कोई हाई कमांड से जो है मैसेज आता है, लेकिन रैसब वो मैसेज को जो है वो कोशिश करते हैं ये कि तरीके से जो है ये पीएम पोर्टल को भी टाल दें, सीएम पोर्टल को भी टाल दें, तरीके से टाल तो देते हैं। जो केसेस हाईलाइट होते हैं रैसब, उनकी जो है तफ्तीश जल्दी मुकम्मल करने की कोशिश करते हैं। हम आपको बता रहे हैं कि ये वो तमाम तर फिगर हैं जो रिपोर्ट किए गए हैं, और जो गैर जानिबदार ज़राए हैं वो ये कहते हैं कि इससे दोगुने और तीगुने ये फिगर्स हो सकते हैं अगर हम उन केसेस को भी शामिल करें जो रिपोर्ट नहीं किए जाते। अब्दुल्ला मलिक साहब, क्या कहेंगे वजीर आजम पोर्टल, वजीर आजम की आनियां जानियां, आई जी के साथ मीटिंग्स, कोई फायदा हुआ? मुझे तो यही लग रहा है कि राय साहब, लास्ट वीक शायद हमने कोई प्रोग्राम किया था और अब नेक्स्ट वीक कर रहे हैं, इसका मतलब यह है कि जो पिछले हफ्ते हुकूमत थी वो भी इस हफ्ते वही हुकूमत है, तो किससे क्या कहा जाए। पहली बात तो यह है कि जिस मुल्क में सियासत की बजाय साजिशें होती हैं, और देखिए ना, आज काश हमारे मुल्क में ऐसा सिस्टम होता कि आज जो आपका प्रोग्राम दिन न्यूज़ पर चल रहा है, जो बिल्कुल दुनिया भर जिनकी कैटर करती है, मतलब बच्चों के हकूक को यूनाइटेड नेशन तक, आज हमारा इस्लाम भी, आज शायद यहाँ की जो स्टैंडिंग कमेटियाँ होती हैं जिनके जिनके चेयरमैन को लाखों रुपए खर्च कर देते हैं पेट्रोल, टेलीफोन, काश वो इसका नोटिस लेते हैं और किसी ऐसे कंसर्न बंदे को बुलाते, ऑफिसर को बुलाते कि भाई ये क्या हो रहा है, इश्यूज के ऊपर बात करने से कतराते हैं, क्योंकि उनके पास बात करने को है ही नहीं। जिस मतलब जिन लोगों को हम वोट की पर्ची से मुंतखब करके भेजते हैं, ये उनसे सवाल करने वाले, उनके गिरेबान पकड़ने वाला है।
हाँ पुलिस को तो बात की बात कर रहे हैं, जो मेरा मुहाफिज है वो तो पार्लियामेंट में बैठा है। अब जो मुहाफिज चोर बन जाए, डाकू बन जाए, जिसको अदालतें सिसिलियन माफिया डिक्लेयर कर दे, तो क्या उनसे ये सवाल उनके सामने रखना जायज है? किसके आगे भैंस के आगे बीन बजाने वाली बात है? अब आते हैं कानून की तरफ। देखिए पुलिस में जो फ्लाज हैं, मुझे याद है कि अभी हम उस पर काम कर रहे हैं, ये जो इससे ज़्यादा मेरे पास अभी बायोडाटा है, बड़ा दर्दनाक सूरत हाल है। अच्छी बात है मेरे भाई लाया, आप इसको सामने लाए हैं, काश कोई इसको देखता, काश अभी साकिब सार जैसे चीफ जस्टिस होते, जो कम अज कम बाकी बात मैं नहीं कंट्रोवर्सी में नहीं जाता कि कुछ ना कुछ आपके प्रोग्रामों में जो आपने कहा उसमें सुबह मोटर नोटिस हुए थे राय साहब, ये इसको तारीख ऐसा जानिएगा, मैं विटनेस हूं और दादरसी भी हुई थी, आज कहाँ हो रही है? अदालतें भी सोई हुई हैं, पुलिस का निजाम भी सोया हुआ, तब्दीली सरकार तो बिल्कुल शायद अब मैं क्या कहूँ, आपने खुद ही कह दिया। अदालतों का कहना यह है कि ये जुडिशियल एक्टिविज्म का दौर नहीं है, हम जुडिशियल एक्टिविस्ट नहीं है। देखिए इन केसेस में ये बड़े सेंसिटिव होते हैं, इनमें फ्रेंजिक एविडेंस चाहिए होती है, ये पुलिस का काम है कि वो जदीद तरीके अडॉप्ट करे मुजरिम को पकड़ने के लिए। क्या जरूरी है कि चीफ जस्टिस का नोटिस ले? क्या जरूरी है कि दिन रात पर हम बैठ के बात करें? वो जो कंसर्न डीपीओ बैठा है, एसएसपी बैठा है, एसपी बैठा है, बीट अफसर बैठा है, उसकी क्या जिम्मेदारी है? मलिक साहब आप जो बातें कर रहे हैं ये तो बड़े आइडियलिज्म की बातें हैं, जहां पर एक सिस्टम होता है, जहां सिस्टम के तहत चीजें चलती हैं, जहां पर कोई इस किस्म का एक मुजरिम पकड़ा जाए तो इंटेलेक्चुअल्स आपके थिंक टैंक सर जोड़ के बैठ जाते हैं कि मुआशरे के अंदर ये हो क्या रहा है, हमारे मुआशरे के अंदर ये वबा बुराई की तरह कैंसर की तरह फैलती चली जा रही है और किसी के कान पर जू नहीं रेंगी, कोई थिंक टैंक नहीं बैठा। ये जिम्मेदारी हुकूमत की थी, ये जिम्मेदारी पार्लियामेंट की थी, ये जिम्मेदारी हमारी असेंबलियों की थी जिनको वोट देकर हम भेजते हैं कि वो बैठकर गौर करते कि आखिर ऐसी कौन सी कयामत आ गई है कि ये बीमारी जो है वो कैंसर की तरह फैलती चली जा रही है। माहरीन नफ्सियात को बिठाया जाता, असातिज़ा के साथ बैठते, पुलिस के अफसरान के साथ बैठते कि आखिर हो क्या रहा है, लेकिन कुछ नहीं हो रहा, सिर्फ इस बात के अलावा कि फलाने को बाहर जाने दिया जाए ना जाने दिया जाए। हमने तब्दीली की बात की थी, तब्दीली आ गई है, बड़े बड़े गले खोल के चीखते हैं ये ऐवानों के अंदर, लेकिन ऐवानों के अंदर बात क्या हो रही होती है? तुम्हारा लीडर चोर है, तुम्हारा लीडर तुम्हें गालियां पड़वाता है, मेरा लीडर पारसा है, देवता है, खुदारा इन बातों से निकलिए, अवामी मसाइल की जानिब देखिए। हम लोग आपको तनख्वाह देते हैं, अराकीन कौमी सूबाई असेंबली, अराकीन पार्लियामेंट को तनख्वाह हम लोग देते हैं, वजीर आजम आप हमारे से तनख्वाह लेते हैं, आपके वज़रा हमसे तनख्वाह लेते हैं, तो हमारे इश्यूज के ऊपर बात कीजिए, ये लड़ाई झगड़े बहुत हो चुके हैं, प्लीज इस पॉपुलर पॉलिटिक्स से बाहर आइए और खुदा का खौफ कीजिए, लोगों ने आपको जिस काम के लिए वोट दिए हैं उस काम के ऊपर फोकस कीजिए, बसूरत दीगर अगला इंतखाब भी बहुत ज्यादा दूर नहीं है। अगली कहानी की तरफ आपको लिए चले, अगली कहानी का ताल्लुक एक पाकिस्तान की बेटी के साथ है, वो पाकिस्तान की बेटी जिसका ताल्लुक हिंदू मजहब के साथ था। जी हां, निम्रता कुमारी की बात कर रहा हूं। निम्रता कुमारी के केस के अंदर कई अहम इंकशाफात हुए हैं, हमारे साथ हमारे रिपोर्टर लाड़काना से मौजूद है, उनसे जान लेते हैं उनके पास अपडेट्स क्या है। जी क्या अपडेट्स है आपके पास? बिल्कुल, आसवा डेंटल कॉलेज की तालिबा निम्रता कुमारी जिसका ताल्लुक सिंध के घोटकी जिले के तहसील मीरपुर माथेलों से है, निम्रता कुमारी की हतमी जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट है वो मंत्रियाम पर आ चुकी है। हतमी पोस्टमार्टम रिपोर्ट में तस्दीक की गई है कि निम्रता को मौत से कबल ज्यादती का निशाना बनाया गया था। हतमी पोस्टमार्टम रिपोर्ट चांदका हॉस्पिटल की मेडिको लीगल ऑफिसर डॉक्टर अमृता ने जारी की है। पोस्टमार्टम में निम्रता के साथ ज्यादती की तस्दीक की गई है। एमएलओ डॉक्टर अमृता के मुताबिक निम्रता के मुख्तलिफ रिपोर्ट्स जो निम्रता के सैंपल लिए गए थे उसमें इस बात की तस्दीक की गई है कि निम्रता को मौत से कबल जिंसी ज्यादती का निशाना बनाया गया है और निम्रता की मौत जो है वो दम घुटने से वाकई हुई है। यहाँ पर जिन लोगों को जाफर गिरफ्तार किया गया था उन लोगों के हवाले से कोई अहम इंकशाफ, क्या उन्होंने तस्लीम कर लिया है कि यह ज्यादती उन्होंने की है? और वाइस चांसलर का नाम भी आ रहा था इस कत्ल के अंदर, क्या उनके खिलाफ कोई सबूत मिल सका? अजी देखें, जो और वाइस चांसलर है या कॉलेज इंतजाम आए वो तो शुरू से ही निम्रता को कत्ल के निम्रता की हलाकत को खुदकुशी का ही रंग दे रहे थे, लेकिन धीरे धीरे और आहिस्ता आहिस्ता जो है ये केस पूरा कभी किस मोड़ पे आता रहा, कभी किस मोड़ पे रुख बदलता रहा, और यहाँ पे जो इस निम्रता केस के मरकजी किरदार थे मेहरान अबड़ो और
अलीशान मेहमान जो निमरता के क्लोज फ्रेंड भी थे और एसएसपी लारकाना के मुताबिक निमरता और मेहरान अबड़ो जो है वो शादी के ख्वाहिशमंद भी थे, ऐसी बातें भी आती रही और शुरू से लेकर अब तक जो है मेहरान अबड़ो और निमरता के जो है वो शादी के ख्वाहिशमंद थे, इसी बात को आगे बढ़ाते रहे। लेकिन जो अभी हतमी पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई है उसमें जाफर, आप हतमी पोस्टमार्टम रिपोर्ट के अंदर तो ज्यादा की तस्दीक कर रहे हैं, लेकिन एक पोस्टमार्टम रिपोर्ट इब्तदाई भी आई थी निम्रता कुमारी के कत्ल के 3 से 4 दिन के बाद, जिसके अंदर यह कहा गया था कि ज्यादती के तमाम तर खदशात को दूर कर दिया गया है, इसके निम्रता के साथ किसी किस्म की कोई ज्यादती नहीं हुई। वो रिपोर्ट किसने तैयार की थी? अजी वो रिपोर्ट जो इब्तदाई रिपोर्ट थी वो भी चांदका मेडिकल के जो डॉक्टर शम्स खोसो ने जारी की थी और उसी रिपोर्ट को निमरता कुमारी के जो गुरसा है निमरता कुमारी के जो भाई डॉक्टर विशाल ने उसने उस रिपोर्ट को रद्द कर दिया था। उसमें डॉक्टर विशाल से जब हमारी बात हुई शुरू में तो उन्होंने यही बताया था कि निमरता के जिस्म पर तशद्दुद के निशानात भी थे जो उस रिपोर्ट में नहीं लिखे गए थे। अभी जो रिपोर्ट उससे पहले भी 27 तारीख को निमरता की डीएनए रिपोर्ट मंजरेआम पर आई थी और पे मैं आपको बताता चलूं कि लियाकत मेडिकल यूनिवर्सिटी जामशोर की लमसलीबाद से वो रिपोर्ट 17 तारीख को जारी की गई थी, जो 10 तारीख को जारी की गई थी, जो 17 दिन बाद 27 तारीख अक्टूबर को जो है वो मंजरे आम पर आई थी, जिसकी वजह से जो है जिसमें निमरता के 2 सैंपल की टेस्ट ली गई थी, एक हाई वेजिटेबल वेजेनल स्वाब टेस्ट जिसे HVS भी कहा जाता है, दूसरी निमरता के कपड़ों की रिपोर्ट जो निमरता की मौत के वक्त निमरता के जिस्म पर थे, दोनों रिपोर्ट निमरता के जिस्म और कपड़ों पर किसी मर्द के DNA सेमन नमूने मिले थे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका शेख जाफर, काफी तफसील के साथ आपने हमें अपडेट किया है। अब्दुल्ला मलिक साहब, एक इब्तदाई रिपोर्ट आती है उसके अंदर कहा जाता है कि निम्रता के साथ कोई ज्यादती नहीं हुई, अगली रिपोर्ट हतमी आई उसके अंदर यह कहा गया कि निम्रता के साथ ज्यादती हुई, क्या श्योरिटी है कि कल कोई और रिपोर्ट आ जाएगी और उसमें दोबारा ये कहा जाएगा कि निम्रता के साथ कोई ज्यादती नहीं हुई? जब तक हम गलत रिपोर्ट पेश करने वाले डॉक्टर को कैफरे किरदार तक नहीं पहुंचाते, जब तक उसको ये बावर नहीं करवाते कि उसने एक जुर्म किया है, घिनौना जुर्म किया है, तब तक किस रिपोर्ट के ऊपर यकीन किया जाएगा? पहली बात तो यह कि हम सभी निम्रता कुमारी की रूह से माफी मांगते हैं कि हम सारे उसके मुजरिम हैं, मेरे समेत, कि हम उसके लिए वो कुछ नहीं कर सके, हम उसको वो बाशरा नहीं दे सके जो उसकी जो आईन और दस्तूर इसकी तहफ़ करता, और ये वो केस है। ये सिर्फ निम्रता कुमारी का तो मलिक साहब इशू नहीं है, निम्रता कुमारी हिंदू थी, मुसलमान थी, सिख थी, ईसाई थी, वो जो भी मजहब से ताल्लुक रखती थी वो बाद में थी, लेकिन सबसे पहले वो पाकिस्तान की बेटी थी। ये ज्यादती किसी हिंदू मुसलमान सिख या मसीही के साथ नहीं हुई, ये पाकिस्तान की बेटी के साथ ज्यादती हुई है और पाक सरजमीन पर हुई है। हम लोग इस दुख में उनके लवाहिकीन के साथ और निम्रता कुमारी के साथ जो है वो बराबर के शरीक है। आपने बिल्कुल सही कहा और मैं भी यही कहने लगा था कि वो इस मट्टी इस धरती की बेटी थी, क्योंकि वह इस मुल्क की शहरी थी। मजहब को छोड़िए, मजहब के नहीं, उसकी इंसानियत हम बात कर, इंसानियत की देखिए, वो इशू जो कई रोज तक प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की जीनत बना रहा, हर खबरनामे में इतना वो हाईलाइट हुआ, लेकिन हमारी हुकूमत, हमारे अवामी नुमाइंदे, हमारी अदालतें टस से मस ना हुई, और आज कत्ल की वजूहत आज बताई जा रही हैं। अगर पहले दिन ही ऐसा आ जाता, टेस्ट आ जाते, फॉरेंसिक रिपोर्ट आ जाती, मेडिकल टेस्ट आ जाता उनके घर वालों के, तो मुजरिमों के, आज अब ये जब भी आई है कंट्रोवर्सी, आपने कहा 2 रिपोर्ट आई हैं, इसलिए वो किसी बड़े का बाप, किसी बड़े बाप का बेटा होगा, इस मुल्क के इशराफियों का बेटा होगा, इस मुल्क की शराफत के लिए जो वालिद आ रहे हैं, आ रहे हैं, आम आदमी है, बहुत नॉमिनल सी एक फैमिली है, लेकिन वाइस चांसलर का नाम इस सारे केस के अंदर गूंजता रहा है। अब तहकीकात में बताएंगी कि वाइस चांसलर किस हद तक इस सारे केस के अंदर मुलविस रही हैं, ताहम चूंकि एक इन्फ्लुएंशियल ग्रुप के साथ उसका ताल्लुक था कातिल का मुबैना तौर के ऊपर, सो वो इस रिपोर्ट से बचता रहा। मलिक साहब, प्रोग्राम के बिल्कुल आखिरी हिस्से के अंदर है, ये बताइए कि जिस रिपोर्ट को गलत तौर के ऊपर पब्लिश किया गया, जो रिपोर्ट गलत तौर के ऊपर जारी की गई, उस डॉक्टर के खिलाफ कोई कार्रवाई हो सकती है? क्या हमारे कानून में कोई गुंजाइश मौजूद है? बिल्कुल बिल्कुल, जो हमारा जो कमीशन है बिल्कुल इसको नोटिस कर सकता है, डॉक्टर की डिग्री कैंसिल हो सकती है, डॉक्टर के खिलाफ तादीबी कार्रवाई हो सकती है, डॉक्टर के खिलाफ जितने भी ये चीजें आई हैं वो हो सकता है, मुल्क के कानून अवेलेबल हैं, लेकिन राय साहब अफसोस की बात यह है कि उस पर अमल दरामद कौन करेगा।
قانون کے اوپر عمل درآمد انتہائی ضروری ہے، بصورت دیگر کسی کو بھی آپ تختہ مشک بنا سکتے ہیں، کسی کے خلاف بھی کوئی رپورٹ لے کر آ سکتے ہیں۔ آئی ہوپ کہ اس حوالے سے حکومت ضرور کام کرے گی اور اس ڈاکٹر کے خلاف کاروائی ہوگی۔ بصورت دیگر شیخ جعفر آپ جاگتے رہیے گا، آپ اس حوالے سے باخبر رہیے گا، جس ڈاکٹر نے یہ جعلی رپورٹ پیش کی گئی ہے اس کے خلاف مدعی ہم بنیں گے۔ پروگرام کا وقت ختم ہو چاہتا ہے، اپنے میزبان راہ حسنین کو اجازت دیجیے اور اپنا بہت سا خیال رکھیے، کیونکہ آپ ہی تو ہیں پاکستان۔